हाय दोस्तों, मेरा नाम है मानसू और मैं आपको आज बताऊंगा कि सबवे सर्फ को कैसे हैक कर सकते हैं। चलो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को चालू करते हैं और ये वीडियो आप पूरी देखना। आप अपने यूसी ब्राउज़र को ओपन करें। ओपन एग्री एंड एंटर, ये कट दबाएं, ये ऑलवे और यहाँ पे सर्च पे करके यहाँ पे लिखें आप लक्की पैचर। लक्की पैचर, ये रहा लक्की पैचर पे क्लिक करके सर्च हो रहा है। फिर आप इस पे पहले वाले पे ही क्लिक करें। यहाँ पे दिख रहा है ये डाउनलोड एपीके, आप इस पे डाउनलोड कर दें। अब इस पे डाउनलोड कर दें। अब ये डाउनलोडिंग हो रहा है। अब इस पे जाके यहाँ पे हो रहा है। मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ क्योंकि ये मेरे पास है। अब आप इसको हटाएं। हटाने के बाद ये रहा लक्की पैचर। आप ये दिख रहा होगा आपको सबवे सर्फर, आप इस पे क्लिक करें। मेन्यू ऑफ पैचर पे क्लिक करें, क्रिएट मोड फाइल और ये 4th नंबर का दिख रहा होगा आपको एपीके बिल्ड फॉर हेल्प। अब इस पे बिल्ड द ऐप। अब ये डाउनलोडिंग लेगा। अब ये डाउनलोडिंग हो रहा है। ये थोड़ा सा टाइम लगेगा पर पूरी वीडियो देखना। आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आप सक्सेसफुल हो जाएंगे इसमें। ये डाउनलोडिंग हो गई। आपको दिख रहा होगा गो टू फाइल लिख रही है, आप इस पे क्लिक करें और यहाँ पे रीइंस्टॉल लिख रही है, रीइंस्टॉल और रीइंस्टॉल पे आप क्लिक करें। यस, ओके, हमने इंस्टॉलिंग पे आ गए, इंस्टॉल कर लिया। ये इंस्टॉलिंग हो रहा है। भाइयों सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये इंस्टॉलिंग में टाइम ले रहा है। इंस्टॉलिंग पूरी हो चुकी है और ओपन करें इसको। अब ये चालू हो रहा है, थोड़ा टाइम लेगा। ये लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने में टाइम लगेगा थोड़ा सा बस। ओपन हो गया। अब अपना ये जो भी है वो भर दें आप अपना। मैंने वो भर दिया है और एक्सेप्ट ओके। ये थोड़ा सा खेलना पड़ेगा हमको, हम ये कर सकते हैं। हम ये थोड़ा सा खेलेंगे।
आप आउट भी हो सकते हैं पर कुछ नहीं होगा इसमें। अब ये स्केट बोर्ड आ गया, रॉक नाम। अब बस हमें आउट होना है। जब तक कॉइन नहीं आते जब तक आप आउट नहीं हो सकते। अब हम आउट हो गए। अब मैं आपको बताऊंगा कौन कैसे उड़ाने हैं आपको। मेरा 500 का हाई स्कोर। इसको आप हटाएं, होम में आप जाएं। होम में जाने के बाद शॉप में स्टोर में जाएं और यहाँ पे आप पैसे कलेक्ट कर सकते हैं। यस पे करके आप पैसे ही कर सकते हैं। ये देखिए मेरे पैसे, देखिए ये रिंग की मेरी 5 चाबियाँ हैं। अब देखिए 655 चाबियाँ हो गई मेरी। देखिए 1305। ऐसे ही आप बढ़ा लें। तो मैं आपको प्लेयर भी ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये कलेक्ट ये हो गया। ये तो फेसबुक से करना पड़ेगा आपको। ये पैसों से ये ऐसे ओपन कर दिए। स्केट बोर्ड है इसमें आप स्केट बोर्ड कर सकते हैं। ये चाबी हमारी ऐसे आप खोल दीजिए बस। अब आप ऐसे ही स्केट बोर्ड खोलते जाएं। और ये वीडियो का एंड। भाइयों सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक और सब्सक्राइब का बटन ठोक ठोक के दबाएं। तो अगली वीडियो में मिलते हैं आपको। बाय। लास्ट